वेलकम टू गर्ल्स पावर चैनल। माय नेम इज़ परी। ये देख सकते हैं, आपको पता होगा हमने वीडियोस भी डाली है। घर में 2 चिड़ियाँ हैं। मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी, हमारी ना चिड़िया ना 3 उड़ गई और 2 मर गई। अब देखो ये क्या कर रहे हैं, नीचे बीच में बैठ गए। वो तो इनके खाने के लिए होते हैं। अभी ये बैठ जाएगी। तो आज का मैं टॉपिक बताना भूल गई। आज का टॉपिक इनका पिंजरा हम वॉश करेंगे सारा। यहाँ देखो, यहाँ पे भी इन्होंने बीट वगैरह बहुत ज़्यादा कर दिया। अभी इनकी ट्रे भी गंदी पड़ी है। ओके, तो लेट्स स्टार्ट इट। तो चलो शुरू करते हैं भाई। भाई बच्चे, लड़ना नहीं चीकू, रियो। तो शुरू करते हैं वॉश केज। चलो ओके, लेट्स स्टार्ट इट। तो फ्रेंड्स, अभी इनका हम वॉश करेंगे पिंजरा। पहले हम इनके ज़रूरी पार्ट्स खोलेंगे, जैसे कि इनका वाटर। इतना गंदा पिंजरा करते हैं ना ये अपना। ये क्या करते हैं, देख सकते हैं दाने। मैं पूरा पिंजरे की पूरी इंफॉर्मेशन दूँगी, पहले वीडियो को देख लो। ये भी इतना गंदा किया ध्यान से देखे हमारी बर्ड। बाहर निकल जा बच्चे। दिन भर इनकी लड़ाई से हम तंग आ चुके हैं। हर वक्त लड़ाई। क्योंकि हमारी जो येलो वाली बर्ड है बहुत ज़्यादा लड़ाई करती है, बहुत ज़्यादा। अब ये देख रहे हैं हमारे ऊपर पानी डलेगा। देखिए वैसे देख रहे हैं। अब इनके पास ट्राई भी रखे हैं हमने कुछ छोटे। आपको दिखाऊंगी रखते हुए। इनका इतना सारा दाना वेस्ट हो जाता है। दाना थोड़ा सा नहीं आता। देख सकते हैं इनको ऐसे पिंजरा खाली होगा बिल्कुल। अभी इनके पहले हम तो अपने काम पे चलते हैं, वॉश करते पिंजरा। एक चीज़ मेन चीज़ डालने जाएंगे जहाँ पर उन्होंने गंदा डाला था, डंडियाँ में काट दी। ये देखो जस्ट ये खाने पिंजरा। अभी इनके लिए हमने बहुत कुछ रखना करेंगे। अभी इसको पहले मैं सबको वॉश कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी। तब तक के लिए बाय बाय। पहले आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देते हैं। यहाँ पे दाना रखते हैं हम, इसमें पानी वो ये, क्योंकि कल कीड़ियाँ आई थी इसलिए हमने कल कॉली रखी थी। और डंडी है यहाँ पे, प्लेट यहाँ पे कुछ है। इन सबको वॉश करेंगे। टना अभी फ्रेंड्स मैंने सारा धो दिया इनका पिंजरा। अभी जैसे जब मैं टूटी चलाती हूँ इनकी यह देखिए, इनका बहुत ज़्यादा नहाने वाला दिल कर रहा है, तब हम इनको नहला देंगे। हम नहीं नहलाएंगे, खुद नहाएंगे। यहाँ पे बस थोड़ा सा साइड करके रख दो और क्या, टूटी चला दो। अब अपना पीछे होकर इनका देखो, ऐसा पीछे है ये। चिकू नहीं करनी है, चुप से बैठेंगे। अब नहाएगी ये, देखते रहो फ्रेंड्स। देखिए कैसे नहा दिया ये। ओए दीदी छोटे यार, बच्चे यार, छोटे सारे बच्चे।
पहले गरम है पानी इसलिए डाल रही हूँ, नहीं तो इनको ठंड लग जाएगी। अंदर जाके गया, अरे ये तो गिर गया। इसकी नहाने के बाद ही वो तो नहा के अपना तब तो सुखा रही है। अभी इनकी थोड़ी सी मटकी के अंदर भी पानी चला जाए। साफ है, थोड़ी सी गंदी हुई है इनकी, इतनी जगह मटकी। इनका ढक्कन है मटकी का, जो ये हम लगते हैं ये घेर देती है। सब देख सकते हैं इनका पिंजरा अच्छे से सूख गया। इनको थोड़ा सा धूप पे रख देते हैं। चिड़ियों बेचारियों को, बेचारियों का जीना लगा। अब बस थोड़ी देर में गाय पिंजरा, तो बस ये सूख जाएगा थोड़ी देर में, थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ फ्रेंड्स। तो ये तो अभी नहीं सूखे हैं, ये भी सूखेंगे भी नहीं। हम पे ट्रेस वगैरह लगा देते हैं। ऐसे करके हम सब कुछ लगा लेंगे। थोड़ा सा जल्दी लग रही है, तो पहले इसको मैं थोड़ा सा मैंने वॉश कर लिया। ये है इनका वाटर, इस वाले में जाएगा। एक बात बता दूँ, अगर आप ऐसा बड़ा पिंजरा लेके आए प्लीज़ गाइस, हमारी भी 3 उड़िया, हमें तभी पता चला। ये वाला पिंजरा उठा के इनको कुछ दाना रखना होता, कुछ भी ना करें। इन छोटे होल से यहाँ पे हम जो पानी रखते हैं ना, ऐसे करके है ना, इनका ऐसे पानी बाहर निकालें। और चाहे चिड़ियों को छूना हो, जो मर्जी कर रहा हो, है ना, भी यहाँ से पर यहाँ से ऐसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके भले के लिए कह रही हो, प्लीज़ आप ऐसा करें, नहीं तो आपकी बर्ड्स उड़ जाएगी। और जिसने भी बर्ड्स रखे हैं ये लगाएंगे। तो फिर शुरू करते हैं। हम तो बहुत वो है, मैं तो बड़ी रात से वो क्योंकि थोड़ी निकालने मेरा बहुत दूरी इसलिए बहुत ज़्यादा उदास हूँ। अभी मेरी चीकू को भूख लग रही है। चीकू कहाँ है? अभी ये इनका दान है। अभी थोड़ा सा गीला हो गया था क्योंकि मैं वहाँ पे रखी थी। अभी तो ये सूख गया है, एकदम अलग अलग दाना हो गया उनका। दाना रख देती हूँ, चीकू भी नहीं खाती है। तो फ्रेंड्स, ये थोड़ा अभी इसमें हम थोड़ी सी घास फूस फट के आते हैं। अभी ये मिलेगी आपको भरी हुई टंटना। तो ये यहाँ पे कुछ फूड है, ये बर्ड्स का पुदीना फूड, लाइक पुदीना फूड। यहाँ पे इस कॉली को हम भरी कॉली को अंदर रख देंगे। 2 मिनट में इनका भंडार है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वाली वीडियो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब टू माय गर्ल्स पावर चैनल प्लीज़ गाइस। बाय बाय, लाइक जरूर करना।